पूरी दुनिया जहां भयभीत है, भारत में भी हर दिन इसके मरीज जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। भारत में अभी तक कोरोना से संक्रमित जो मरीजों के आंकड़े हैं वो तकरीबन 126 हो चुके हैं। कोरोना की वजह से भारत में अभी तक 3 लोगों की जानें जा चुकी हैं, कर्नाटका, दिल्ली और अब महाराष्ट्र में। हमारे साथ डॉक्टर सुभाष चंद्र झा हैं, उनसे हम बात करते हैं कि कोरोना को लेकर के किस तरह से बचाव किया जा सकता है। सर, कोरोना को लेकर के काफ़ी लोगों में दहशत है, लोग काफ़ी भयभीत हैं। क्या कुछ उपाय हो सकता है लोगों को इससे बचने के लिए? दहशत क्यों ना हो, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस है इसका सटीक इलाज हम लोग को नहीं पता है। मोस्ट ऑफ द वायरल डिजीज़ के बारे में हम लोग बहुत चीज़ नहीं जानते हैं। बेसिकली ये कोविड-19 2019 में कोरोना वायरस जो डिजीज़ निकला, और ये जो वायरस निकला ये बेसिकली एनिमल का वायरस है, जानवर का है। ये जंप करके के आ गया है ह्यूमन में, और इसका वैक्सीन भी इसलिए नहीं बन पाता है कि बहुत तेज़ी में ये वायरस चेंज होते रहता है। लेकिन अभी एक रिपोर्टेड है कि अमेरिका से आ रहा है कि बन रहा है, लेकिन बहुत जल्दी में चेंज होता है, इसलिए बहुत सटीक वैक्सीन नहीं हो पाता है और इससे जान जाने की खतरा भी रहती है। लेकिन जनरली ये इतना दहशत फैलाने वाला नहीं है, क्योंकि मॉर्टेलिटी करीब 2% में है, जो कि काफ़ी कम है। तो ऐसे में बहुत भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिसका इलाज नहीं है, ऐसे में प्रिकॉशन ही, बचाव ही इलाज है। क्या क्या बचाव इसमें लोगों को करना चाहिए सर? ये तो है कि ये कैसे फैलता है। यदि आप इस चीज़ को जान जाएंगे तो आप बचाव कर लेंगे। यदि एक कोरोना वायरस पेशेंट का नाक मुंह का सिक्रीशंस दूसरे हेल्दी आदमी में चला गया तो उसको हो जाएगा। अब ये कैसे होता है, ये ट्रांसमिशन कैसे हो सकता है? एक तो है कि हम जैसे बात कर रहे हैं तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के कारण, नेजोफेरिंजियल सिक्रीशंस के कारण, आज हम ऐसे करके खांसी करते हैं और इसी हाथ से हम आपसे हाथ मिलाते हैं और आप उसी हाथ से अपना नाक मुंह रगड़ते हैं, या उसी हाथ से आप कोई चीज़ को छूते हैं और उस चीज़ को फिर आपके कैमरामैन भी छूते हैं, तो अल्टीमेटली ये डिजीज़ आपको भी गया, इनको भी चला गया और बहुत तेज़ी में स्प्रेड होता है। इसलिए सबसे बड़ा चीज़ है कि जो सोशल चेन है, जो ह्यूमन चेन है, जो क्राउडिंग है, जो भीड़ है, उसको आप ब्रेकअप कर दीजिए। 1 से 2 मीटर का गैप जरूर होना चाहिए यदि आप किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन से बात कर रहे हैं। तो आप जब मार्केट में जाते हैं तो आपको नहीं पता है कि कौन कोरोना वायरस इन्फेक्टेड है, कौन नहीं है। आप सिनेमा हॉल में जा रहे हैं, रेलवे स्टेशन पर जा रहे हैं, या कोई भी भीड़ भाड़ वाले जगह, इसलिए सबसे पहले भीड़ भाड़ के चीज़ को रोका जाए। कम से कम भीड़ भाड़ होगा तो, और उसमें यदि कोई एक मरीज भी कोरोना इन्फेक्टेड है तो उसके मुंह और नाक से जो नेजोफेरिंजियल सिक्रीशंस निकल रहा है, उस कोरोना वायरस से उस समूह को होने की आशंका रहेगी। और जब आपका बॉडी का इम्यूनिटी कम होता है, बीमारी से लड़ने की क्षमता कम होती है, जैसे कि डायबिटीज़ में या कोई उस तरह का बीमारी हो गया, या आप बहुत मेल न्यूट्रिशन में हैं, तो ऐसे केस में, आप ओल्ड एज में हैं, तो ऐसे केस में ये ज़्यादा होता है। जो मौत हो रही है, जो अभी भारत में 3 लोगों की जानें गई हैं, तो क्या ये सिर्फ कोरोना वायरस की वजह से है या फिर वो किसी और बीमारी से भी उससे एग्जैक्टली कोरोना वायरस इतना खतरनाक नहीं है जितना कि हैवॉक बना हुआ है। एक्चुअली इसके साथ जो एसोसिएटेड कॉम्प्लिकेशंस रहता है, एसोसिएटेड डिजीज रहता है, वो बॉडी के दूसरी जो बीमारी इसके साथ जो होती है उसके कारण, उसी में कोरोना वायरस भी ऐड हो गया। अब ये प्रॉब्लमेटिक कई बार हो जाता है। और अभी जो समय है, इस समय में वायरस बहुत तेजी में फैलता है। अब जैसे कल ही कंकड़बाग के बारे में पूरा ये है कि वहाँ पर कई कौवा डेथ पाया गया, मरा हुआ पाया गया, और बर्ड फ्लू साबित भी हो गया। तो एक नया फ्लू आ गया,
इन्फ्लुएंजा फ्लू, इस समय में ऐसे भी आप देखते होंगे कि सब आदमी को सर्दी, खांसी, बुखार, दम फूलना ये सब होता है, जो कि इसमें भी होता है। तो कहने का मतलब है कि इसमें हर आदमी सतर्क रहे, मास्क का यूज करें। मास्क का यूज तरीका से करना चाहिए पेशेंट को। क्या मास्क लेकिन जो है, मास्क को लेके लोगों में काफ़ी ये है कि मास्क लगाएंगे तो हमें कोरोना नहीं होगा, तो मास्क सभी को लगाना जरूरी है। एक तो है कि हर तरह का मास्क आपका यूजफुल नहीं है, दूसरा है जो स्वस्थ मरीज है वह क्यों लगाएगा, तीसरा है कि जो इन्फेक्टेड मरीज है, जो कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है, उसको लगाना चाहिए जिससे वो दूसरे को स्प्रेड ना करे। लेकिन अज्ञानता के कारण ठीक से हम लोग में प्रचार प्रसार नहीं है इस मैटर का। आप नहीं जानते हैं कि कौन आदमी को कोरोना वायरस है, तो आप सेफ्टी मेजर में आप अपना लगा लेते हैं, लेकिन तरीका से ये पेशेंट को लगाना चाहिए, आपको नहीं लगाना चाहिए। मतलब आम लोगों को लगाने की जरूरत नहीं है मास्क। आम लोगों को लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन यदि आपके इर्द गिर्द कोई आदमी खांस रहा है, आपके इर्द गिर्द किसी को दम फूल रहा है, ऐसे मरीज को जरूर आप डॉक्टर के कांटेक्ट में लाएं, जिससे पता किया जा सके कि ये कोरोना है या कुछ और है। अच्छा, इसमें लक्षण क्या हो सकते हैं सर? शुरुआती जो है कोरोना के लक्षण हैं, लोगों को संक्रमित जो लोग होते हैं उनको कैसे पता चलेगा कि उनको ये प्रॉब्लम है? देखिए, सबसे बड़ा चीज़ जो आपको बताया, इस समय में फ्लू, इन्फ्लुएंजा फ्लू, जो सर्दी, खांसी, बुखार, गला में लगेगा कि कुछ फंसा हुआ है, आपको दम फूलते रहेगा, और ये करीब करीब सब फ्लू में इस तरह का चीज़ आपको होता है। तो आप बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब आप दवा चलाने के बाद भी मरीज़ इम्प्रूव नहीं हो रहा है तो आप अलार्म होंगे। आप कई बार देखेंगे उसका इंटेंसिटी बढ़ते जा रहा है, उस तरह का फाइंडिंग ये नहीं है, तो उस केस में आप अलर्ट होंगे और उसको जांच के लिए भेजेंगे। और भी क्या सिम्टम होते हैं सर? हेडेक वगैरह भी होता है इसमें? हेडेक वगैरह जनरली नहीं, जनरली ये सांस की बीमारी है, नेजोफेरेंजियल सिक्रीशन से होता है, लेकिन उसके साथ एसोसिएटेड, जब भी आदमी कष्ट में रहता है एसोसिएटेड हेडेक रहेगा, जब भी फीवर रहेगा तो हेडेक ये सब होने की चांस रहती है। लेकिन खांसी, गले में लगेगा कुछ फंसा हुआ है, और दम फूलना, ये 3 मेजर है। बुखार। एक बात सामने निकल के आ रही है कि जिस तरह से टेम्परेचर अभी कम है, सर्दी का मौसम चल रहा था और अब गर्मी आ रही है, तो टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ेगा कोरोना जो है, डिजीज जो है वो खत्म होगा, क्या ये बात में सच्चाई है? देखिए, हम लोग आज तक देखते आए हैं कि जनरली जब सर्द गर्म का मौसम रहता है, जब मौसम चेंज होते रहता है, उस समय में वायरस बहुत तेजी में पनपता है, और ऐसा देखा गया है कि जब फिर तेज आ जाती है गर्मी तो ये धीरे धीरे खत्म हो जाता है। लेकिन कुछ गर्म कंट्री में भी कोरोना वायरस काफ़ी तेजी में फैल रहा है। तो बेसिकली वायरस के बारे में अभी हम लोग को बहुत चीज़ जानना परखना है, इसीलिए लोग डर से, आप देखिएगा कि जितना भी चिकन और मटन का दुकान है और चिकन और मटन का जो भी माने रेस्टोरेंट है, मैक्सिमम बंद पड़ा हुआ है, बहुत कम लोग उसमें जा रहे हैं। अब वही जो वेज खाना वाला है वो फिर भी काम चलाओ चल रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एनिमल वायरस जंप करके माने ह्यूमन में आया है। तो क्या ये नॉनवेज लोगों को अवॉइड करना चाहिए चिकन मटन खाना? ऐसा डायरेक्ट प्रूफ अभी तक कहीं से नहीं आया है कि चिकन और मटन खाने से कोरोना वायरस हो रहा है, लेकिन बोले नहीं, मार्केट में दहशत है, और ये चूंकि एनिमल वायरस जंप करके ह्यूमन में आया है, इसलिए लोग प्रिकॉशनरी मेजर पर, जान सबको इतना प्यारा है कि पूरा विश्व अभी अपने घर में दुबक गया है कोरोना वायरस के चलते। तो सबसे बड़ा चीज है कि आपका जो सोशल चेन है, ह्यूमन चेन है, उसको ब्रेक कीजिए। आप लोग गैदरिंग वाले जगह के टोटली तरफ से बैन होना चाहिए। जो भी आदमी इन्फेक्टेड है वो मास्क का यूज करे। यदि कोरोना वायरस डिटेक्ट पाए जाते हैं तो उसका सिर्फ सिम्टोमेटिक इलाज होता है, उनको आइसोलेशन में रखा जाए, उनको अलग थलग रखा जाए। ऐसा नहीं हो कि वो 4 आदमी को, 10 आदमी को, 50 आदमी को और फैलाते रहे। इसलिए आइसोलेशन बहुत जरूरी है, और जो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, जो तकलीफ होगा उसी हिसाब से इलाज होगा, हॉस्पिटलाइज रखें। लेकिन जो पटना में भी एक केस आया था, पीएमसीएच से एक मरीज जो है कोरोना के इन्फेक्टेड थे, वो वहाँ से भाग गए, तो क्या लोगों को इस तरह से इस बीमारी से भागना चाहिए या उसका इलाज करना? नहीं, भागने से होगा कि आप अपने आपको तो रिस्क रहेगा ही, और जहाँ जहाँ आप भाग के जा रहे हैं इस वायरस को फैलाते जा रहे हैं।
इसलिए पब्लिक का जागरूक होना बहुत जरूरी है, और यदि पब्लिक जागरूक हो जाएगी तो ये बहुत तेजी में कम हो जाएगा। अभी आप देखेंगे कि चाइना में एकाएक इंसिडेंस बहुत कम होने लगा है, एकाएक। तो ये हर वायरस का एक फेज होता है, वो धीरे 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 उसका पेंडेमिक बहुत तेजी में बढ़ता है और फिर धीरे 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 खत्म होते चला जाता है। तो जब आप इस समय में अपने को प्रिकॉशन में रखें, जो मरीज हैं उनको आइसोलेशन में डालें, अपने आप प्रिकॉशन में रहें, गैदरिंग सबसे बचें, जो भी आपको एडवाइस किए हैं उस सब से। आपका यदि हैंड, हम लोग का हाथ ऐसा चीज है जो सबसे ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं, तो हैंड को फ्रिक्वेंटली 70% अल्कोहल वाले डिसइंफेक्टेंट से हमेशा साफ करेंगे, सैनिटाइजर से। 70% अल्कोहल देखा गया है कि उसमें वायरस मर जाता है। तो हमेशा आप, जैसे हम लोग भी कोई पेशेंट देखते हैं तो 70% अल्कोहल से फिर हाथ को वॉश करते हैं। आप स्टेथो को कर सकते हैं, आप अपने टेबल सबको कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ करना चाहिए। एक मैसेज हर जगह सर्कुलेट हो रहा है कि गर्म पानी लोगों को पीना चाहिए। कोरोना के वायरस जो हैं वो गले में होते हैं, तो गर्म पानी पीने से वो पेट में चले जाते हैं। तो क्या इसमें कितना सच्चाई है? ये एकदम गलत बात है, एकदम गलत बात है। ऐसा कुछ नहीं होता है। ये तो सिम्टम के कारण गला में माने हर समय लगेगा कि कुछ फंसा हुआ है। ऐसा नहीं होता है कि गर्म पानी पीने से, बहुत आदमी अल्कोहल पीना शुरू कर दिए कि शराब पीने से वो मर जाएगा, ऐसा होता नहीं है, ऐसा नहीं होता है। मतलब ये बात जो निकल रही है, सामने आ रही है कि गर्म पानी पीने से, अल्कोहल पीने से कोरोना वायरस जो है उसके डिजीज मर जाएंगे, ये पूरी तरह से गलत है। ये पूरी तरह से गलत है, पूरी तरह से गलत है। इसमें कोई दम नहीं है। देखिए, जिस चीज़ का इलाज नहीं होता है ना, मार्केट में उसका बहुत इलाज आ जाएगा। कोई आपको कहेगा गोमूत्र पीजिए, कोई आदमी कहेगा आपको कि गोबर माने पूरी देह में लेप ये कीजिए, कोई कहेगा कि दारू में चिकन बनाइए। हम तो सोशल मीडिया में देखते हैं, कोई कहता है कि दारू पी लीजिए, कोई कहता है गर्म पानी पी लीजिए। लेकिन ये सब फॉल्स है, ये सब एकदम गलत है। ऐसा कोई भी इंडिकेशन नहीं है कि इस सब चीज़ करने से कम होता है। ऐसा कोई भी न्यूज़ नहीं है, ऐसा कोई भी जांच नहीं है। इस वायरस से बचने के लिए सिर्फ सावधानी ही बरतनी होगी। सिर्फ बचाव ही ट्रीटमेंट है, बचाव ही उपाय है। आप जागरूक बने और एक से दूसरे को ना फैलने दें, ये अपने आप खत्म हो जाएगा। इसको करने के लिए बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये वायरस है, ये अपने आप धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। इसको फैलने ना दें।